ربي صلى الله في قلبي ليل الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. أبني بهن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن جب قرآن پڑھا سن کے گلا میں پاک خدا دل یہ عمر کا بولو اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی صلی اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں تعلیم ہے دور جہالت کے اعتبار سے دنیا کے اعتبار سے دنیاوی علم کا بہت اہم ضروری ہے، مگر اس کے باوجود اپنے اولاد کو اپنے خاندان کو طلب العلم فریضہ علی کل مسلم و مسلمہ، علم دین کا حاصل کرنا ہر مرد اور عورت پر واجب ہے، تو علم دین اپنے اولاد کو دینے کی کوشش کرے بچپن سے ہی۔ انبیاء اکرام کے واقعات، اولیاء اکرام کی کہانیاں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات، انبیاء کے معجزات، قرآنی معجزات اپنے طلباء اور اپنے اولاد کو سنانے کی کوشش کریں، کیونکہ یہی چیز کل تمہارے قبر کے اندر اور کل تمہارے حشر کے اندر یہی چیز تمہارے لیے کامیابی کا سبب بنتا ہے مسلمان۔ تو اس لیے اپنی اولاد کو علم دین سکھانے کی کوشش کریں، نماز فجر کے بعد، نماز عصر کے بعد مسجد کے امام کے پاس اپنے بچوں کو بھیجے، کیونکہ جب امام اپنے طلباء و طالبات کو قال اللہ و قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا درس دیتا ہے تو شروع سے ہی بچوں کے ذہنوں کے اندر اولیاء کرام اور اہل بیت اطہار کی محبت کو جمع دیتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات، اقوال مصطفیٰ، فرمان مصطفیٰ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، معجزات، انہوں نے جس طرح دین کو آگے بڑھایا، محنت و مشقت کے ساتھ دین کو آگے پہنچایا، یہ تمام چیزیں علماء محدث طلباء و طالبات کے ذہنوں کے اندر شمارتے ہیں، طلباء و طالبات کے ذہنوں کے اندر خوب پہنچاتے ہیں، تو جب جا کے بچہ اپنے ذہنوں کے اندر ماں باپ کی محبت، خاندان کی محبت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح محبت کرنے کا حکم دیا ہے، اس طرح اپنے اولاد، اپنے ماں باپ کے ساتھ شفیق و محبت کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ اگر آپ جائزہ لیں تو دنیاوی علم پڑھنے والا اور دینی طالب علم کو اگر دونوں کو جمع کر لے تو اس کے اور اس کے درمیان زمین و آسمان کا فرق رہتا ہے مسلمان، کیونکہ دنیاوی علم جو طالبات ہوتے ہیں تو ماں باپ اس کی سنتے ہیں کہ اپنا بچہ کس طرح اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے، اس کا لائف سٹائل کس طرح ہوتا ہے، وہ کیا کھاتا ہے، وہ کیا پیتا ہے، وہ کب اٹھتا ہے، وہ کب آرام کرتا ہے، وہ کس طرح بولتا ہے، کس طرح ہنستا ہے، تو دنیاوی تعلیم کے حد تک یہ نظر ہے، مگر جب طالب علم کے بارے میں یا اگر آپ اس کا جائزہ لیں گے تو اس کے اور اس کے درمیان زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ جب طالب علم کا اگر آپ جائزہ لیں تو وہ کس طرح اٹھنا بیٹھنا ہے وہ حضور کے طور طریقے پر چلتا ہے، اگر وہ جائزہ لیں کہ وہ کس طرح بڑوں کے ساتھ شفقت کے ساتھ پیش آئے، ماں باپ کی خدمت کس طرح کرے، تو پھر وہ کسی دنیا کے بارے میں آئے غور کا جائزہ نہیں لیتا ہے، بلکہ وہ دین مصطفیٰ کا جائزہ لیتا ہے،
दीन शरीयत पर चलने की कोशिश करता है, अगर फिर वो दुनिया के तालिबात को ले ले या मदारिस के तलबा को ले ले तो इनके दरमियान भी बहुत ज़्यादा फर्क होता है। ये दुनियावी तालिबात जो होते हैं वो माँ बाप से ज़्यादा मोहब्बत नहीं करते, माँ बाप के बताए तौर तरीके पर नहीं चलते, माँ बाप को माँ बाप को गाली गलौज भी दे लेते हैं, मगर मदरसे के जो तलबा व तालिबात होते हैं माँ बाप की खिदमत किया करते हैं, माँ बाप के साथ शफीक के साथ पेश आते हैं, माँ बाप के साथ रहम सुलह के साथ पेश आते हैं, माँ बाप की बातों को मानते हैं, माँ बाप के हुक्म को सर आंखों पर रखते हैं। तो इसलिए जब कभी भी मौका मिले तो अपनी औलाद को मदारिस और अपनी औलाद को सुबह शाम मस्जिद के अंदर भेजने की कोशिश करें, इससे फ़र्क आपको कुछ ही दिनों के अंदर पेश आ जाएगा। बखूबी आप जानते हैं कि पिछले दो दिनों से अंदर जो मस्जिद के पास पढ़ने वाले तलबा व तालिबात हैं वो कितना बेहतरीन खिताब कर रहे हैं, वो कितना बेहतरीन कुरान की तिलावत को कर रहे हैं। पिछले एक दो दिन पहले, एक हफ्ते पहले मस्जिद महबूबिया नूरानी मस्जिद के अंदर कितने तलबा कुरान पाक को ख़त्म कर चुके हैं, कितने बेहतरीन अंदाज में वो खिताब को कर रहे थे, कितने बेहतरीन अंदाज में बनाते कलाम पेश कर रहे थे। तो इसलिए जब कभी भी मौका मिले तो अपने तलबा व तालिबात को मस्जिद के इमाम के पास भेजने की कोशिश करें, वो बहुत ही सुनहरी अंदाज में, वो बहुत ही तौर तरीके के साथ, जिद्दोजहद के साथ, मेहनत व मशक्क़त के साथ आपके बच्चों पर खूब मेहनत करेगा और आपके बच्चे दुनिया में भी कामयाबी रहेंगे, दीन में भी कामयाबी रहेंगे। जब कभी भी जज्बा होगा अपने बच्चों के ऊपर तो खूब अपने बच्चों को दीन की तरफ रगबत करने की कोशिश करें, यही चीज़ कल कब्र के अंदर, कल हशर के अंदर तुम्हारे साथ आ सकती है। बिला ताखीर हज़रतुल अल्लामा मौलाना जाफर खान साहब की बिलामत दज़िल्लाहुल आली दामाद बरकातुहुल आलिया कुछ ही देर के अंदर मस्जिद के अंदर जलवा अफरोज होंगे। अब तमाम हजरात से मेरे अदब इल्तिमास पर गुजारिश की जाती है कि जहाँ तक मेरी दूर दराज आवाज़ जा रही है मेहरबानी फरमा कर मस्जिद की तरफ आने की कोशिश करें, इंशाल्लाह कुछ ही देर के अंदर जलसे का आगाज़ शुरू होगा, कुछ ही देर के अंदर हजरत क़िबला मस्जिद के अंदर तशरीफ़ लाएंगे, मेहरबानी फरमा कर मस्जिद के पास आने की कोशिश करें। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्लाहुम सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या मन सल्लैता कुल्लिल अंबिया, या मन दीगर बिगर अम्मातुल्लिना, या
दूर दराज बैठे हैं आप सामने तशरीफ़ लाइए। और जो करीब आया है बच्चे पीछे नज़दीक आप लोग पीछे बैठे बैठे नज़दीक आइए करीब होकर बैठे हैं। हुज़ूर अकरम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सरकार अलैहिस्सलाम सहाबा इकराम के दरमियान में मौजूद होते तो तमाम सहाबा इकराम करीब होकर बैठ जाया करते थे। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के दर्स में सहाबा इकराम दूर नहीं बढ़ते थे, बिल्कुल करीब होकर बैठते थे। तो तशरीफ़ लाइए सामने आइए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों शम्मे रिसालत के परवानों, आइए आपके सामने मैं एक पानी पीने की सुन्नत तरीक़ा कैसा है पानी पीने का वो आपको बताऊंगा। गौर से समाज फरमाइए और इस सुन्नत पे अमल कीजिए क्योंकि हुजूर अकरम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आज शान है हदीस पाक हुजूर की, मन तमसका बिसुन्नति इंदा फसाद उम्मति फलहु अजरु मियती शहीद। फितना और फसाद के ज़माने में किसी ने मेरी सुन्नतों को मजबूती से थाम लिया तो अल्लाह उसको 100 शहीदों का अजर अता फरमाएगा। कहिए सुभान अल्लाह, ज़ोर से बोलिए सुभान अल्लाह। तो फितना और फसाद के ज़माने में अगर आप सुन्नतों के ऊपर अमल करेंगे तो 100 शहीदों का अल्लाह अजर अता करता है। तो पानी कैसे पिए, पानी जब आप पिएंगे तो ग्लास सीधे हाथ में होना चाहिए, नहीं तो 6 सुन्नतें हैं इसके, सीधे हाथ में होना चाहिए ग्लास और फिर पानी बैठ के पिए, ये दूसरी सुन्नत। और पानी को देखें अच्छी तरह से, अगर उसमें कुछ कीड़ा है या कचरा है तो पानी फेंक सकते हैं आप, थोड़ा सा फेंकना पूरा नहीं। 3 सुन्नत हो गई है आँख, और आँख की रोशनी में भी इजाफा होता है पानी को देखने से। तो पानी को अच्छी तरह से देखें, बैठ के पिए और सीधे हाथ में। और पानी पीने से पहले क्या कहेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हो गया ना, और 3 सांस में पिए, 5 सुन्नत हो गए। और पानी पीने के बाद में क्या कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए है। तो ये 6 सुन्नतें हैं इसमें पानी में। तो जब कभी पानी पीएंगे तो क्योंकि 3 सांस में पानी पीने से फ़ायदा है, अगर पानी लेकर अगर आप ऐसे ही पी लेंगे तो ठसका लगने के आसार है। तो लिहाजा याद से जब कभी आप पानी पिए तो क्या करेंगे, बैठ के पिएंगे ना। पढ़िए अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह, व आला आलिका व असहाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैका वसल्लम। मिलाद आया, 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 दिलों के गुलशन महक रहे हैं, ये कैफ क्यों आज आ रहे हैं, दिलों के गुलशन महक रहे हैं, ये कैफ क्यों आज आ रहे हैं, कुछ ऐसा महसूस हो रहा है, कुछ ऐसा महसूस हो रहा है, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं, कुछ ऐसा महसूस हो रहा है, हुजूर तशरीफ ला रहे, निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदे रबी अल्लाह, निसार तेरी
हजारों ईदे रबीउल अव्वल सिवाय इबली तो कह जाऊं सिवाय इबली तो कह जाऊं सभी तो खुशियां मना रहे मिलाद आया मिलाद मुबारक हो वो शाह परदेसी बाहर आने वाला है मुस्तफा
कहाँ टूटी उम्मीद गाए बेजारे दिल बहारुआ
सारी बहार